हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम आपको दिखाने वाले हैं वॉशिंग मशीन की गियर बॉक्स की प्रॉब्लम। ये देखिए हमारा गियर ख़राब है, रुक रहा था। दोस्तों सबसे पहले हम इसकी बेल्ट उतारेंगे, हम इस गियर को नया डालेंगे। सबसे पहले हम बॉडी खोलेंगे इसकी। देखिए इस तरीके से इसकी बॉडी खोली जाती है। अब ये देखिए गियर की ये पेंच होते हैं, इसको गियर बोलते हैं। ये LG का गियर बॉक्स कहलाता है। LG में भी कई तरीके के गियर बॉक्स आते हैं। देखिए सबसे पहले हम इसका गियर खोलेंगे। हमने अलग कर लिया है, इसको निकाल लिया है दोस्तों। इसकी पुली खोलेंगे, इसकी बेल्ट चलती है दोस्तों। प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। देखिए नया गियर बॉक्स है। हम इसको अच्छे से फिट करेंगे। इसका बोल्ट डालेंगे। इसका बोल्ट डालने के बाद इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। दोस्तों अगर ढीला रह गया तो पुली ख़राब कर देता है, इसको अच्छे से टाइट कर लेना चाहिए। ठीक है, और ये खींच के गियर बॉक्स को इसमें फिट करेंगे दोस्तों। ऐसे ही था कंफर्म लगूगा। सीधे बोल्ट। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। देखिए अच्छे से हमें सारे बोल्ट निकालेंगे। इसको ईंटों को अच्छे से खींच लीजिए। देखिए अब इसको हम फिट करेंगे। पल्सेटर लगाएंगे, उठा बोल्ट। बोल्ट हम खींचेंगे। ये देखिए हमने इसका बोल्ट खींच दिया। बेल्ट जोड़ो। बहुत आसान के साथ गियर बॉक्स बेल्ट उसके अंदर होगी। आसान तरीका है, बहुत आसानी से आप अपने घर पर ही गियर बॉक्स को डाल सकते हैं। बेल्ट कहाँ था? चढ़ो। देखिए इसकी बेल्ट चढ़ाएंगे। देखिए हमारी बेल्ट चढ़ गई। रुक रहा था, ये नहीं रुक रहा है। तो हाथ तोड़ने की रुक जा। इसको ज़्यादा जोर से ना पकड़ें दोस्तों, हाथ भी तोड़ सकता है। दोस्तों हमारी हो गई। हम स्पिनर को चेक कर लेते हैं, ये भी हमारा ओके हो गया। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।